सर्विस डन हो चुकी है गाइस। तो अभी मैं आगे चल के बताता हूँ आपको कितने कॉस्ट आई सर्विस की। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू दी चैनल। कैसे हो आप सब? होप सब बढ़िया हो। सो गाइस, आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है कुछ इस तरह की जगह से। सो अभी ड्यूटी ख़त्म हुई है मेरी 2 बजे। सो फ्री हो चुका हूँ मैं। तो फ़िलहाल के लिए निकल रहा हूँ बाइक की सर्विस करवाने के लिए, बिकॉज़ यार इसकी सर्विस नहीं होके रखी हुई है। तो सर्विस करवाते हैं और ट्रिप के लिए प्लान कर रहे हैं, तो उससे पहले सर्विस कराना ज़रूरी है। तो फ़िलहाल मैं अकेला ही जा रहा हूँ। तो कॉल तो करी हुई है मैंने अपने फ्रेंड्स वगैरह को, क्या पता कोई एक आधा मिल जाए, बट अभी कोई प्लान नहीं है किसी का भी। सो अभी हटली मोड़ पहुँच चुके हुए हैं यार। अभी थोड़ा लेट हो चुका हूँ बिकॉज़ 2 बज चुके हैं। तो अभी निकल रहा हूँ मैं एजेंसी के लिए। तो मेरे को पता नहीं है कि एजेंसी में नंबर लग भी पाएगा कि नहीं, बस रश ना हो, बाकी सर्विस तो हो ही जाएगी। लेट्स सी, देखते हैं क्या सीन रहने वाला है। तो आज जो सर्विस होने वाली है तो मैं आपको डिटेल में बताऊँगा। ये मेरी 5th सर्विस है इस बाइक की, R15V3 की। सो देखते हैं क्या कॉस्ट आती है सर्विस की और कैसा एक्सपीरियंस रहता है। पहले भी करवाई हुई है तो वैसे सर्विस तो अच्छी होती है यहाँ पे। सो गाइस, यहाँ से राइट लेंगे और रिएक्शन देख रहे हो। तो यहाँ से तो रॉन्ग साइड जाना पड़ेगा। सो गाइस, ये रही यामा की एजेंसी। पूछ लेते हैं पहले इनको। देख रहे हो भाई, किसी जगह से निकलना पड़ रहा है। बेस्ट सर्विस 3:30 बजे पहले जाना है। सो गाइस, अभी जा रहे हैं यहाँ से वापस। सो इनका लंच टाइम हो गया। ओ भाई यार क्या। तो फिलहाल तब तक मैं अपने कुछ काम वगैरह कर लेता हूँ। तो इन्होंने मेरे को 3:30 बजे का टाइम दिया हुआ है। चलो तब तक चलते हैं फ़िलहाल यहाँ से। 3:30 बजे आ जाएंगे। सो गाइस, अभी एक फ्रेंड को कॉल कर रही है। सो वो यहीं पे है, तो पहले उसको पिक करते हैं क्योंकि यार टाइम पास तो करना है 3:30 बजे तक। मैं तो पागल हो जाऊँगा यहाँ पे, कहाँ रुकूँगा। और घर जाके फिर मेरा आने का मन नहीं करेगा और सर्विस भी इम्पोर्टेंट है। तो उसको पिक करते हैं, फिर खाते पीते कुछ कहीं पे बैठ के 1 आधा घंटा टाइम पास करेंगे और उसके बाद 3:30 बजे जाएंगे सर्विस करवाने के लिए। गाइस यार, अकेले राइड करने में ना बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। एक आधा बंदा साथ में हो ना राइडर, जब फिर सही रहता, मज़ा आता है फिर राइड करने में। बट गाइस अकेले में नहीं, अकेले में बोर हो जाता हूँ बंदा।
गाइस अभी मेरा फ्रेंड आ चुका है, उसको तो पिक कर लिया हुआ है, तो फिलहाल निकलते हैं यहाँ से। सो गाइस अभी हमारे साथ एक और बाइक आ चुकी है, तो निकल रहे हैं यहाँ से फ़िलहाल। ओ भाई रश देख रहे हो भाई इसका। अच्छा भाई ओ भाई B3 को देखो, ओ भाई खतरनाक, देख रहे हो भाई कैसे निकल रहा है फुल पावर। ओ भाई खतरनाक, चलो चलो चलो। एक तो भाई गाड़ी वाले, ओ फक मैन, और रिएक्शन क्या तगड़े मिल रहे हैं ना गाइस।
सो गाइस काम हो चुका है मेरा, तो फाइनली यहाँ से निकल रहे हैं। और गाइस काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, मेरे को 3:30 बजे का बोला वो था, बट गाइस देख रहे हो 4 बज चुके हैं। तो फ़िलहाल तो निकलते हैं फुल पावर। बस नंबर लगना चाहिए यार, नंबर नहीं लगेगा तो दिक्कत हो जाएगी फिर सर्विस, क्योंकि मेरे को कल जाना है कहीं पे। अगर आज सर्विस हो जाएगी तो फिर मैं कल निकल जाऊंगा आराम से, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, फिर मैं जा नहीं पाऊंगा। चलो लेट्स सी, देखते हैं क्या सीन रहने वाला है। अभी गाइस पहुंच तो चुके हैं। सो गाइस निकल रहे हैं यहाँ से फुल पावर, और देख रहे हो गाइस वॉश वगैरह हो चुकी है। साफ़ करने के लिए गाइस टाइम लग गया था थोड़ा, तो मैंने सोचा बोला चलो रहने दो, पानी गिरा हुआ वैसे ही, जब हवा में चलेगी तो पानी तो उड़ ही जाएगा ऊपर से। और सर्विस डन हो चुकी है गाइस, तो अभी मैं आगे चल के बताता हूँ आपको कितने कॉस्ट आई सर्विस की। पहले तो निकलते हैं यार, बहुत टाइम हो चुका है। यस 5:30 हो गए हैं, लेट हो चुके हैं काफ़ी। अभी देखो गाइस क्या भाग रही है बाइक। सर्विस के बाद ना बाइक में जान आ जाती है गाइस। तो आगे मेरा फ्रेंड भी वेट कर रहा है, पहले उसके पास भी पहुंचना है मेरे को, वो भी मेरा काफ़ी टाइम से वेट कर रहा है यार। अभी तो भगाते हुए लेके जाएंगे सीधा, लेट भी हो गया है। फाइनली गाइस हम लोग लखनपुर पहुंच चुके हैं। ओ भाई मज़ा ही आ गया। ओ भाई तो गाइस मैं बताता हूँ आपको कि क्या क्या काम हुआ है इसका। तो नॉर्मली सर्विस थी, जो बेसिक सर्विस होती है आपको पता ही है। तो मेरी कॉस्ट आ गई लगभग 1500 के करीब आ गई गाइस। तो सही है, मतलब इतनी ज़्यादा महंगी तो है नहीं, इतनी ज़्यादा कॉस्टली तो है नहीं, नॉर्मल सर्विस है इतनी सी। तो 1500 में गाइस पूरी सर्विस हो गई है बाइक की। तो अभी निकल रहे हैं सीधे घर वाली साइड। तो यही था आज के ब्लॉग में, कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना। बाकी मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।